ओ थोड़ी जी पी लै। इन्नी की बोतल की कहती, थोड़ी जी बोतल है। 2 घुट होर लावे ना जरा। ओ 2 घुट ला के वहा किवें पीवी दी है। ओ पी लै यार। पी तो सही, एक घुट लै, मैं तेरी वीडियो बनान दी हां। आ देखो जी साडा बाबा बोतला पी रहा 1.5 लीटर दी कल्ला। कहंदा मेरी दवाई है। आ दवाई बनाई विच आ भाई दवाई जेंदी ए आ वेखी जो। ए कां दी दवाई है? हां ए कां दी दवाई है? खांसी दी दवाई है। खांसी दी तो तेरा भला होए। सही हो गया। ए किन्ने केड़े डॉक्टर ने दित्ती है? केड़ा डॉक्टर मैंने भी दस मैं पूछा जाके हैं केड़ी दवाई है? डॉक्टर ने आ केड़े डॉक्टर ने दवाई दित्ती खंघ दी? केड़ी आ ए साहब ने दित्ती है। केड़े साहब ने? अच्छा आ ओने पियाई बोतल? वाह सही है। अंकल अंजुम दी गल कर रहे। तू कुड़ी जी आ रही सही।